दोस्तों, इस वीडियो में एक महिला ने इस गोल्डन रिट्रीवर डॉगी की समझदारी को टेस्ट करने के लिए एक नकली किडनैपिंग का ड्रामा किया। महिला ने छोटी बच्ची को कार की डिग्गी में बंद कर दिया। घास पर बैठा ये डॉगी सब कुछ चुपचाप देख रहा था, लेकिन जैसे ही महिला बच्ची को बंद करके जाने लगी, डॉगी तुरंत एक्शन में आ गया। इस वफादार और सुपर स्मार्ट डॉगी का अगला कदम देखने से पहले अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। कार के रुकते ही यह डॉगी बिना वक्त गंवाए दौड़ कर जाता है और अपने पैरों से कार की डिग्गी खोल देता है। बच्ची सुरक्षित बाहर आती है और दोनों खुशी से दौड़ने लगते हैं। डॉगी ने साबित कर दिया कि वह अपनी छोटी मालकिन की जान बचाने के लिए कितना वफादार है।